दुनिया से करोड़ों साल पहले ऐसे विलुप्त हुए जानवर जिनका आपको आवाज एक बार जरूर सुनना चाहिए। तो यार जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नंबर 1, अर्जेंटीनोसोरस। ये दुनिया का सबसे बड़ा डायनासोर का प्रजाति था, लेकिन ये बेहद विशाल होने के कारण भी ये बहुत ही शांत और शाकाहारी स्वभाव का था। और अर्जेंटीनोसोरस सिर्फ पेड़ पौधे ही खाता था। ये रहा इसका आवाज। नंबर 2, टाइटेनोबोआ। यह सांप इतिहास का सबसे विशाल सांप माना जाता है और इसकी लंबाई 40 से 50 फीट तक होती थी और इसका वजन 2000 किलो तक होता था। और इसका टाइटेनोबोआ नाम टाइटेनिक जहाज से प्रेरित है, क्योंकि इसका आकार बिल्कुल टाइटेनिक जहाज जैसा था। ये रहा इसका आवाज। नंबर 3, मोसासॉरस। यह समुद्र का सबसे खतरनाक शिकारी था और इनकी प्रजाति 6 करोड़ साल पहले ही खत्म हो चुकी थी। इनकी लंबाई लगभग 85 फीट तक होती थी। उस टाइम इनके प्रजातियों का आवाज कुछ ऐसा था।